ओ नो, ये क्या? तो हमारा टाइगर है। वाओ, ये टाइगर हमारा मिट्टी के अंदर क्या कर रहा है? वाओ, ये हमारा टाइगर मिट्टी के अंदर क्या कर रहा है? चलो अभी देखते हैं इसको इसको क्या कर रहा है। इसको निकालते हैं मिट्टी से बाहर। वाओ, देखो बच्चों, ये हमारा टाइगर मिट्टी के अंदर। वाओ, चलो इसको बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। वाओ, देखो बच्चों, ये हमारा टाइगर। ओ नो, तो टाइगर है हमारा। वाओ, चलो इसको थोड़ा बाहर निकालते हैं। चलो हमने इसको बाहर निकाल लिया। ओ नो, ये क्या? तो हमारी लगती है स्कूल की बस है। वाओ, देखो बच्चों, हमारे स्कूल की बस। ओ नो, चलो उसको बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। ये हमारी मिट्टी के अंदर फंस चुकी है। वाओ, ये देखो बच्चों, ये हमारी बस मिट्टी के अंदर फंस चुकी है। चलो इसको बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। वाओ, ये देखो। ओ नो, ये तो हमारे स्कूल की बस है। वाओ, ये देखो बच्चों, कितनी प्यारी है। ओ नो, देखो। वाओ, ओ नो, ये क्या? ये हमारा एक और टाइगर। वाओ, चलो इसको भी हम बाहर निकालते हैं। देखो बच्चों, ये टाइगर हमारा मिट्टी के अंदर है। वाओ, चलो इसको हम बाहर निकालते हैं। चलो, ये देखो बच्चों, ये हमारा टाइगर। वाओ, चलो हम इसको भी बाहर निकालते हैं। चलो टाइगर, अब बाहर आ जाओ। ओ नो, ये देखो बच्चों, वाओ, कितना प्यारा टाइगर है हमारा। ये मिट्टी के अंदर है। वाओ, चलो इसको भी बाहर निकालते हैं। ओ नो, ये हमने इस टाइगर को भी बाहर निकाल लिया। वाओ, ये क्या? ये तो हमारा लगता है ट्रक है। चलो इस ट्रक को भी बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। वाओ, ये ट्रक भी हमारा मिट्टी के अंदर फंस चुका है। देखो बच्चों, कितना प्यारा ट्रक लग रहा है। ओ नो, ये क्या? ये तो बब्बर शेर है। वाओ, यहाँ पे हिरण है। वाओ, चलो इस ट्रक को भी हम बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, वाओ, कितना प्यारा, कितना सुंदर ट्रक है। वाओ, ये देखो बच्चों, देखो हमने भी इस ट्रक को बाहर निकाल लिया है। वाओ, ये क्या? तो हमारी स्कूल बस है। वाओ, लगता है ये हमारा डम्फर है। ये देखो बच्चों, कितना प्यारा डम्फर है। वाओ, ये देखो, ये हमारा डम्फर है। ये थोड़ा उठ भी जाता है। वाओ, देखो, चलो इसको मिट्टी से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। देखो बच्चों, कितना प्यारा, कितना सुंदर लग रहा है। वाओ, कितना प्यारा डम्फर है। ओ नो, ये क्या? ये तो हमारी बकरी है। आज बकरी हमारी मिट्टी के अंदर सो रही है। वाओ, चलो इस बकरी को भी बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। वाओ, कितनी प्यारी बकरी है। चलो हम इस बकरी को भी बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। वाओ, ये क्या? तो पत्थर से मर चुकी है शायद। चलो थोड़ा इसको बाहर निकालते हैं। चलो बकरी, आप इधर आ जाओ थोड़ा सा। आओ, चलो हमने इस बकरी को भी हमने बाहर निकाल लिया। और ये क्या? ये तो हमारा बियर है, भालू है। वाओ, ये बियर तो मिट्टी के अंदर सो रहा है। चलो इस भालू को भी बाहर निकालते हैं। वाओ, ये देखो बच्चों, ये भालू है हमारा। चलो इसको भी बाहर निकालते हैं। वाओ, देखो बच्चों, वाओ, इतना बड़ा मुंह है इसका। देखो बच्चों, मुंह फैला रहा है। वाओ, चलो इस भालू को भी बाहर निकालते हैं। ये भालू है, हमने इसको भी बाहर निकाल लिया। ओ नो, ये क्या? तो कैमल है। कैमल हमारा मिट्टी के अंदर सो रहा है। वालो, इस कैमल को भी बाहर निकालते। ओ नो, देखो बच्चों, इस कैमल को भी हमने बाहर निकाल लिया। ओ नो, देखो बच्चों, हमारे सभी जानवर सब बाहर निकल चुके हैं। इधर हमारा टाइगर है, पैंथर है, टाइगर है हमारा। इधर हमारा भालू है, और इधर हमारा कैमल है, और इधर हमारी बकरी है। वाओ, हमने सभी जानवरों को बाहर निकाल लिया मिट्टी से। इधर हमारी बस है। ओ नो, ये क्या? ये तो हमारा ट्रक है। हमने इस ट्रक को भी बाहर निकाल लिया। वाओ।